दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत, मेरा चैनल है एजेस अभी। आज मैं isalive.com पर 2 आदियोगी रुद्राक्ष मंगाए थे, तो हम इस आदियोगी रुद्राक्ष का अनबॉक्सिंग करने वाला है। तो देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा पैकेजिंग है, एकदम वैदिक जैसा पैकेजिंग होता है। देखिए ये हर एक रुद्राक्ष का 175 प्राइस पड़ा है। ये एक 5 मुखी रुद्राक्ष है। देखिए मैं एक को तो खोल के दिखाने वाला हूँ, और इसके अंदर एक भी है, मैं 2 ही मंगाया था। देखिए 2 है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं एक को अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इसके अंदर पूरा एकदम दिखाएंगे। देखिए इसके अंदर से ये कार्ड, कैसे रुद्राक्ष का धारण करना है, इसका बेनिफिट क्या है वही लिखा है। कैसे तरह रुद्राक्ष का केयर करना है वही लिखा है। और इसके अंदर मिलेगा मेरे का कॉपर चेन वाला एक आदि यगी रुद्राक्ष। देखिए फ्रेंड, कितना अच्छा है। ये कॉपर का चेन थोड़ा छोटा लग रहा है मुझे। देखिए फ्रेंड्स, इसको देखिए, ये आदि यगी रुद्राक्ष है isalive से। मैं आज तो अनबॉक्सिंग किया हूँ, इसको धारण करने के बाद क्या फ़ायदा मिला मैं आपको बताने वाला हूँ बाद में।